हाय गाइस, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो आपके लिए ज़्यादा बेस्ट होने वाली है क्योंकि इसी वीडियो में आपको बताएंगे कि जो भी एसीज़ में जो वाइब्रेशन की आवाज़ है, कोई फरफर की आवाज़ है, कोई चरचर की आवाज़ कहाँ से आती है, मैं आपको A to Z तक नहीं बताऊंगा। वो आप इसी वीडियो में देख लो तो आपको सारा कुछ पता चल जाएगा। मैंने काफ़ी वीडियोस अपने यूट्यूब चैनल पर डाली हुई हैं तो सारे 100% वर्क कर रही हैं। तो पहले आपको बेसिक तरीके से बता दूं कि इसमें जो फरफर, चरचर या फिर ब्लोअर से आवाज़ फरफर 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 रुक रुक के आवाज़ कहाँ से आती है और कहाँ से वाइब्रेशन होती है, मैं सारा आपको बताने वाला हूँ। तो पहले मैं आपका कोई भी एसी हो, सारे एसीज में सेम दिक्कत आ रही है और सारे तरीके सेम होते हैं। तो पहले जैसे कि मुझे बता रहे थे कि यहाँ पे एसीज में आवाज़ आ रही है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ कि मेरे पास ये जो रिमोट है एसी का, तो इसको एक बार मैं कंफर्ट मोड पे कर देता हूँ कि इसको रोक देते हैं एक बार, तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। एक मिनट इसको रिमोट को रख दूँ तो मैं आपको दिखाऊँ। ये देखिए सामने देखो, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे मैंने एक कॉइन रखा हुआ है, आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो ये देखिए, ये एक कॉइन रखा हुआ है मैंने, ये देखो कि यहाँ पे जो इन पत्ती जो उसमें जब स्विंग होती है, अंदरली स्विंग होती है, ये देखो कई जो बड़े मॉडल्स हैं उनमें ये वाला स्विंग तो होता ही है। ये वाला स्विंग, जैसे कि ये वाला स्विंग तो होता ही है। तो कई स्विंग जो मोड होते हैं वो ये वाले स्विंग होते हैं। इन मोड्स में कई में बड़े एसीस में ये मोड आता है कि अंदर का स्विंग है जो वर्क करता है। मैं आपको वर्क करके दिखा देता हूँ। ये देखिए वर्क करना स्टार्ट हो गया है। तो इनकी जो पत्ती होती है वो वाइब्रेशन करती है, वो ऐसे ऐसे हल्के से मैं आपको करके दिखा देता हूँ। जैसे कि ये जो सीधा हम इसको करते हैं, एक बार साइड में हो गया ना, ये मैं आपको इसको सीधा करके चेक करवाता हूँ। एक बार रुकिए, मैं सारे आपकी डाउट है वो क्लियर कर दूंगा। जैसे कि इसको मैंने अभी सीधा कर दिया है, देखो ये जो सारे इसमें जो पत्तियाँ वगैरह होती हैं, ये देखिए ये कई में ऐसे करने लग जाती है हवा में चलने के लिए, ऊपर से ऐसे ऐसे करने लग जाती हैं क्योंकि ऊपर में उन्होंने कोई भी यहाँ पे सपोर्ट नहीं दी हुई, जिस वजह से यहाँ पे ये फरफराने लग जाती हैं, ऐसे फरफराने लग जाती हैं ऐसे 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 ऐसे। क्योंकि ये जो पत्तियाँ होती हैं, मैं आपको दिखाऊँ, ये बहुत पतली होती है, देखो कितनी पतली है। ये ना ऐसे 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 करने लग जाती है। तो उसके लिए आपने चेक करना है कि हाथ लगा के चेक कर लेना है कि कौन सी पत्ती फरफरा रही है। तो ये मेरी ये वाली पत्ती ज़्यादा फरफरा रही थी, इससे मैंने कॉइन रख दिया, ठीक है। फर्स्ट नंबर तो ये हो गया। देन आपने चेक करना है इसका एसी जो अंदर से फरफर या चरचर की आवाज़ आती है, तो उसके अंदर का ब्लोअर आपने क्या करना है, एसी को बंद कर देना है। बंद करके आपने चेक करना है कि कोई भी पत्ती या फिर एक टूटी होगी या फिर उसमें थोड़ी सी हल्की टूटी होगी तो उसमें वो है आवाज़ करने लग जाती है। देन सेकंड ये हो गया। थर्ड होता है आपका जो एसी का फ़िल्टर। एसी का फ़िल्टर चौक होगा या फिर उसमें जो गंदगी वगैरह होगी बिल्कुल बंद होगा तभी वो आवाज़ करने लग जाता है। और या फिर फोर्थ उसका जो यहाँ पे उसका फिटिंग वगैरह पूरी प्रॉपर नहीं होगी क्योंकि कई एसीज में इसके अंदर ही आता है। तो इसके जो ब्लोअर है मैं आपको दिखाता हूँ, ये इसका फ़िल्टर है, ये देखिए ये भी साफ़ करने वाला हो गया अभी। तो देन इसको साफ़ ना करोगे तो इसका जो है हवा का फ्लो नहीं रहेगा, जिस वजह से यहाँ पे ये लोड लेगा तो उसका आवाज़ करेगा, ठीक है। और जो मेन पॉइंट ये आता है कि जो सभी एसीज में दिक्कत आ रही है ये है। ऐसे भी देखो, मैं आपको चेक कर रहा हूँ कि कई एसीज में आपको इसको दिखाऊँ, ये देखिए इसमें प्ले आ रही है, ये देखो यहाँ से वाइब्रेट कर रहा है क्योंकि फिटिंग की जो कई करते हैं कि इसको फिटिंग करके चले जाते हैं। ये देखिए एसी हिल रहा है, ये देखो ये देखो देखिए इसकी फिटिंग प्रॉपर नहीं है। फिटिंग जैसे बिल्कुल प्रॉपर होगा, बिल्कुल अंदर से फिक्स चिपका होगा तो ये कोई भी आवाज़ वगैरह नहीं करेगा। साइड से आपने चेक करना है, ये देखिए यहाँ से भी ये हिल रहा है, यहाँ से भी हिल रहा है ये, कि ऊपर से जो सपोर्ट है इसकी नहीं रहती तो इसकी कंपन वगैरह होती है। इसकी जिसका प्लास्टिक है और ये दीवार से टकराता रहता है ऐसे करके, तो इसकी वाइब्रेशन वगैरह होती रहती है। या फिर उसमें क्या करना है आपने कोई चीज़ से रख देनी है ऐसी कोई वाइब्रेशन ना हो, या फिर उसको निकाल के जो आपने एसी फिट करवाया है तो उसको बताओ कि यहाँ पे दोबारा निकाल के हमारा एसी दोबारा फिट करके लगाओ, क्योंकि इसकी जो पीछे है वो प्ले है, ये देखिए पीछे कितनी प्ले आ रही है इसकी, बिल्कुल दीवार से चिपका हुआ नहीं है। बिल्कुल दीवार से चिपका होगा तो वो ये आवाज़ नहीं करेगा।